फर्स्ट नंबर पे साधना मामदीन जोड़ा जी, टॉप क्लास क्वालिटी का माशाल्लाह। देखिए जरा रिंग सफेदी, ये वो पीस है मेरे भाई, शो कर लें माशा, ये क्वालिटी होती है मेरे भाई माशाल्लाह। दोस्तों ये दूसरा जोड़ा साधना लगा हुआ, ये भी अंडे दे के बैठा हुआ जोड़ा। शो सफेदी देखें मेरे भाई, आंख में चमक देखें, ये होती है मेरे भाइयों क्वालिटी है चमक। आए अभी आपको अंदर छोड़ के दिखाता हूँ केज के अंदर माशाल्लाह, ग्रे हेड वाला सफेदी और गुलाबी डोरा। दोस्तों ये तस्वीर वाली दोनों फीमेल हैं, देखें जी माशाल्लाह, तस्वीर वाली फीमेल है। ये है जी मियाँ साहब वाले डा वाले। दोस्तों प्योर है मादी हीनो, उस्ताद मियाँ नजीर वाली। देखें कलर प्रिंट भी एक न भाई, जली पलक पर का शो करवाता हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व सहाबे सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका शकील अहमद भाई, आपका दोस्त, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शकील अहमद बर्ड्स मार्केट। जोड़े देखेंगे मज़ेदार होंगे, भाइयों को पसंद भी आएंगे, मियाँ साहब वाले रिंगों वाले। ठीक है जी, शो करवाता हूँ, वीडियो के साथ बने रहें। जो भाई चैनल पे नया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि जैसे इस तरह की नई वीडियो आए आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। ठीक है, फायदा आपका ही है। और कमेंट्स में अपना फीडबैक जरूर दें। आए आपको शो करवाता हूँ माशाल्लाह जी। 200 भाइयों, ये फर्स्ट नंबर पे साधना मामदीन जोड़ा जी, टॉप क्लास क्वालिटी का माशाल्लाह लगा हुआ, मादी अंडे दे के बैठी हुई है मेरे पास। शो करवाता हूँ भाइयों को, मजा आएगा, रेट भी बिल्कुल जायज होंगे। शो करवाता हूँ माशाल्लाह। 200 ये नर है, शो करे ब्रीडर कबूतर है माशाल्लाह, क्वालिटी आपके सामने जी माशाल्लाह। आए आंख पर का शो करवाता हूँ, तबीयत खुश हो जाएगी दोस्तों माशाल्लाह। 200 भाइयों आई को देखे मेल का, देखे जरा रिंग सफेदी गुलाबी डोरा माशाल्लाह माशाल्लाह जी, बड़ा आउट क्लास कबूतर है माशाल्लाह। देखें जरा पर का शो कराता हूँ भाइयों को माशाल्लाह। देखें सिल्वर हेड अंडे दे के बैठा हुआ, फिर से जोड़ा। ये देखें तीली पर, लेंथ देखें पर की माशाल्लाह। ये तीली पर देखें जरा माशाल्लाह, लाजवाब दोस्तों। बगल तीली आपके सामने देखें, और ये इसकी टेल भी देखें, क्रीच में लगा हुआ। ठीक है जी, कोई पकड़ी नहीं हुई। ये मेरे दोस्तों इसका पंजा है जी, फुल प्रेल जात से भरा हुआ। हड्डी जोड़ बताऊं दोस्तों, 4 फिंगर हड्डी पूरी, और साथ ही छत पे लगा हुआ दोस्तों, बंद जोड़ है इसका। देखें माशाल्लाह ब्यूटी, देखें मादी का शो करवाता हूँ माशाल्लाह। 200 भाइयों ये फीमेल है साधना मामदी, शो करवाता हूँ भाइयों को, मजा आएगा। अंडे देके बैठा हुआ जोड़ा ये ना माशाल्लाह। 200 भाइयों आई करो तो देखे जरा मादी का, ये वो पीस है मेरे भाई जो दिखाते नहीं, अपने शो के लिए लोगों ने रखे होते हैं। कहते हैं जी कबूतर नॉट फॉर सेल है और बच्चे इनके अवेलेबल है, तो आपका भाई आपके लिए ब्रीडर जोड़े लेके आया माशाल्लाह। देखें जितना मर्जी बच्चे उड़वाएं बनाएं, आगे आपकी अपनी मर्जी है। अंडे बंद वाला भी सीन नहीं है मेरे भाई, पर का शो करवाता हूँ भाइयों को। देखें माशाल्लाह फीमेल, ये तिली पर देखें जरा, मजा आएगा दोस्तों को। देखें जरा तिली पर, बगल देखें, लेंथ देखें, ये पार अंदर से कटे हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। देखें कहाँ तक कुंदा जा रहा है, और ये बनावट परों की देखें तरतीब। ये इसकी टेल है, बिल्कुल बंद टेल। ये मेरे दोस्तों इसका पंजा है जी। ठीक है, प्रेल है, ये भी जात से भरी हुई है, 4 फिंगर हड्डी पूरी, और जोड़ फिक्स बंद छत पे लगे हुए माशाल्लाह। जो भाई लेगा ना याद करेगा। स्टैंडिंग दिखाता हूँ जोड़े, लगा हुआ जोड़ा, अंडे दे के जोड़ा बैठा हुआ मेरे पास। ठीक है जी, कोई अंडे बंद वाला सीन नहीं है मेरे भाई, तसल्ली है अंडे बच्चों की। ये शो कर लें माशाल्लाह, ये क्वालिटी होती है मेरे भाई। ये माशाल्लाह दिल वाले पेड़ हैं 200 भाइयों के लिए, जो रमजान ऑफर में बिल्कुल मुख्तसर सी प्राइस में लगा रहा हूँ। चेक करें दोस्तों जरा नर की स्टैंडिंग। आए स्टैंड अंडे पर बैठा के दिखाता हूँ, खाने में छोड़ के। ये दोस्तों जोड़ा, ये ऊपर आ गया,
ये मादी भी ऊपर आ गई, ये बैठ कर जोड़ा जाके इधर। ये देखिए ये मादी आ गई अपनी जगह पे, ये इधर अंडे दिए हुए हैं। ये देख रहे मेरे भाई, वो नर भी आ गए इधर, ये चेक कर लो। ठीक है माशाल्लाह दोस्तों, ये दूसरा जोड़ा साधना लगा हुआ, ये भी अंडे दे के बैठा हुआ जोड़ा। शो करवाता हूँ भाइयों को, मजा आएगा। बड़ा अंटी किस्म का जोड़ा ये भी। ठीक है जी, हाँ इनका भी शो करते हैं। माशाल्लाह देखिए दोस्तों जरा मेल सिल्वर हेड, ये माशाल्लाह साधना कबूतर है। साधना बोल लें आप इसे, स्कूल वाला बोल लें, आपकी अपनी समझ है। ठीक है जी, आए शो करवाता हूँ भाइयों को, चीजें अंटीक हैं माशाल्लाह। देखिए जरा इसका भी आई क्लोजअप और फोकस है चूंच की जानब, तिल का झुकाओ देखे ना, रिंग जरात सफेदी देखें मेरे भाई, आंख में चमक देखें। ये चीजें मेरे भाई बहुत मुश्किल से हमें भी मिलती हैं। शौक वाले पीस हैं जो भाइयों को लिए लगा रहा हूँ, क्योंकि कबूतर अच्छा मिल नहीं रहा। ये देख लें माशाल्लाह, पर का शौक करवाता हूँ भाइयों को, मजा आएगा माशाल्लाह यार। हुसन का मुल नहीं है, देखें सिल्वर हेड, ये इसका तीली पर देखें जरा माशाल्लाह, देखें जरा पर की लेंथ, लाजवाब यार। लगा हुआ ये भी जोड़ा दोस्तों, मादी अंडों पे बैठी हुई है। ये पंजा मेरे दोस्तों परेल है जद से भरा हुआ, 4 फिंगर हड्डी पूरी और जोड़ फिक्स बन छत पे लगे। मादी का शो करवाता हूँ माशाल्लाह, मजा आएगा। देखिए दोस्तों भाइयों, ये माशाल्लाह मादी है जी। साधना बोल लें, स्कूल वाली बोल लें, आपकी अपनी अपनी समझ है। ब्लड लाइन उस्ताद मियां नजीर वाली, पुराने कबूतर मियां साहब वाले, अब ये मिलते ही नहीं है। शौक करें माशाल्लाह, नस्ली और असली जी। आई क्लोजर देखे फीमेल का भी, देखे जरा रिंग जरात माशाल्लाह, देखें माशाल्लाह। ये होती है मेरे भाइयों क्वालिटी है। चमक देखें आंख में, रिंग सफेदी, फिर ऊपर गुलाबी डोरा, जैनियन मियां साहब वाले पीस हैं। आए इसके पर का शौक कराता हूँ माशाल्लाह। मादी का शौक करें जी, ये इसका तीली पर देखें मादी का तीली पर दोस्तों, बगल देखें और लेंथ देखें पर की, थरथराहट देखें पर। ये इसकी टेल है मेरे भाइयों, ये इसका पंजा जी, फुल प्रेल जत से भरी हुई गाफ है और 4 फिंगर हड्डी जोड़ छत पे लगा बंद, 200 जोड़ है। स्टैंड ही दिखाता हूँ जोड़े माशाल्लाह। देखें दोस्तों, मैं अंदर जाने की ट्राइयां कर रहा है, अंडे दिए हुए हैं ना जोड़े ने, तो इसलिए ये माशाल्लाह खूबसूरती देखें इनकी। बॉडी फ्रेम भी माशाल्लाह बहुत लाजवाब है जोड़े का। ये चेक कर ले मेरे दोस्त भाई, जिस दोस्त की समझ में आए रेट बिल्कुल जायज होगा। आए अभी आपको अंदर छोड़ के दिखाता हूँ, केज के अंदर अंडों पे बैठ जाएंगे जाकर, अंडे देके बैठे हुए हैं। ठीक है जी, चला फिरा के भी दिखा देता हूँ। ये देखें माशाल्लाह, क्वालिटी आपके सामने है। ये देखें माशाल्लाह, सिल्वर हेड साधना मामदीन जोड़ा। ठीक है जी, ये देखें दोस्तों, ये गए अंदर, अभी ये अपने खाने में चले जाएंगे। वो चलेगी दोस्तों खाने में, अभी 2 मिनट बाद मैं अंदर जाता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। दूसरा जोड़ा भी शायद अंडों पे बैठा हुआ है, ये देखें, ये दूसरा जोड़ा भी बैठा हुआ अंडों पे, नर बैठा हुआ। ठीक है जी, ये चेक कर ले मेरे भाई, तो उसी केज के अंदर बैठा है, ये इसके नीचे अंडे हैं। ठीक है, और ये देखें, और ये मेरे भाइयों दूसरी मादी आके बैठ के इधर, और ये देख लें अंडे, ये चेक कर लें दोस्तों। शौक करे, ये अमामदीन कबूतर है प्योर, और ये स्कूल वाला कबूतर है, क्रीच में लगा हुआ, दोनों मेल है। शो करवाता हूँ भाइयों को, मजा आएगा। ये मेल है दोस्तों भाइयों, चेक करें माशाल्लाह, ये देखें दूर में, प्योर है, एक नंबर अमामदीन कबूतर। शो करवाता हूँ इसका आंख पर का भी माशाल्लाह जी। आई क्लोजअप देखिए अमामदीन कबूतर का, देखिए माशाल्लाह रिंग और चॉकलेट डोरा, देखे प्योर अमामदीन कबूतर है दोस्तों। देखिए माशाल्लाह, ग्रे हेड वाला, पर का शो कराता हूँ भाइयों को, दोनों मेल हैं दोस्तों।
ये देखे मेरे दोस्तों, इसका तीली पर देखिए माशाल्लाह, क्वालिटी लाजवाब है जी। पर को देखिए, ये इसकी टेल है भाइयों, ये इसका पंजा जी। रेल है जत से भरा हुआ, 4 फिंगर हड्डी और जोड़ फिक्स बांध है छत पे लगा। दोस्तों ये स्कूल वाला कबूतर है जी, मियाँ साहब वाला, क्रीच में लगा हुआ है। शो करवाता हूँ इसका माशाल्लाह से। आई करो तो देखें जरा, ब्राइटनेस देखें आंख की, रिंग सफेदी और गुलाबी डोरा, और चूंच की जानब तिल का झुकाव। ठीक है जी माशाल्लाह, देख सकते हैं दोस्त भाई। पर का शो करवाता हूँ भाइयों को माशाल्लाह। माशाल्लाह से दोस्तों देखे जरा मेल, ये फुल क्रीच में लगा हुआ, पर भी नहीं निकाल रहा। ये देखे अंदर से झाड़े पड़ा हुआ दोस्तों। ये इसकी टेल है, बंद टेल का। ये दोस्तों भाई इसका पंजा पक्की रिंग डली हुई है इससे। ठीक है जी, रेल जात से भरा हुआ, 4 फिंगर हड्डी जोड़ छोड़ बंद है दोस्तों। स्टैंडी दिखाता दोनों नरों की। ये देख रहे हैं मेरे दोस्तों, दोनों नरों की स्टैंडी देखें माशाल्लाह, क्वालिटी दोनों की बेमिसाल है। दोनों मेल हैं दोस्तों। दोस्तों ये तस्वीर वाली दोनों फीमेल हैं, मियाँ साहब वाली तस्वीर वाली फीमेल हैं दोस्तों। शो करवाता हूँ, दोनों को मजा आएगा। देखें दोस्तों भाइयों, तस्वीर वाली फीमेल, आई क्रोध अब दिखाता हूँ, मजा आएगा। अंडे दे के ये भी बैठी हुई थी, दोनों मादी माशाल्लाह। दोस्तों भाइयों ये फीमेल का शौक करें जी, आई क्रोध का। देखें जी माशाल्लाह, तस्वीर वाली फीमेल है। शो करवाता हूँ, पर कुंदे का भी मजा आएगा माशाल्लाह। दोस्तों ये फीमेल है जी, देखे जरा उस कांटे देखें इसके। ये तीली पार है मेरे भाइयों, देखें जरा, लाजवाब। ये इसकी टेल है, बंद टेल की है। ये पंजाबी देखें माशाल्लाह, इसे पक्की रिंग भी डली हुई है। HB के नाम की ठल डली हुई है इसे। 4 फिंगर हड्डी जोड़ छोड़ बंद है। दूसरी मादी का शौक करवाता हूँ दोस्तों। ये दूसरी मादी है माशाल्लाह, शौक करें माशाल्लाह। एक तो देखे जरा मादी का, रिंग सफेदी आपके सामने है जी माशाल्लाह। पर का शौक कराता हूँ भाइयों माशाल्लाह। ये तीली पार देखें जरा इसका भी, ये तीली पार है जी। ये इसकी टेल है, और ये दोस्तों इसका पंजा जी। परेल है जत से भरी हुई है, 4 फिंगर हड्डी जोड़ फिक्स बांधे हैं तकरीबन। बराए नाम जोड़ खुला इसका हवा पर माशाल्लाह। दोस्तों भाइयों ये चारों पीस देख लें, 2 मादी हैं और 2 ही गोल्डन नार है। ठीक है, ये एक जोड़ा लेता है मेरे भाई 8,000 का मिलेगा। दोनों जोड़े ये लेता है कोई तो मेरे भाई 15,000 के मिल जाएंगे। ठीक है जी, ये शो कर लें। पहले नंबर पे जो जोड़ा आपको दिखाया गया वो 10,000 का, दूसरे नंबर वाला भी 10,000 का। अब आपको 3-4 मादियों का शो करवाता हूँ, नायाब होंगी माशाल्लाह। दोस्तों ये टैडी पीस है जी, कन्फर्म नहीं है मादी है कि नार है। ठीक है, और दूसरी 4 कन्फर्म मादियां दिखाऊंगा। एक हीनो है, 2-3 डब वाली है। शो करवाता हूँ, मजा आएगा दोस्तों को माशाल्लाह। दोस्तों ये आई करो तो देख लें टैडी मादी का, देखे रिंग जरात माशाल्लाह। 14 साहब वाली मादी है। मादी है या नार है कन्फर्म नहीं है मुझे। ठीक है, ये आपने डिसाइड करना। पर का शौक करवाता हूँ माशाल्लाह। ये तीली पर देखें मेरे भाइयों, इसका देखें जरा तीली पर। ठीक है जी, ये इसकी टेल है, और ये पंजा दोस्तों। इसे पक्की रिंग डली हुई है, HB के नाम की इसे भी रिंग डली हुई है। ठीक है जी, ये देखें फिक्स रिंग है। 4 फिंगर हड्डी जोड़ छोड़ तकरीबन इसके भी बंद है, छत पे लगे हुए हैं जोड़, बिल्कुल बंद जोड़ है। अगली मादी दिखाता हूँ दोस्तों। ये मियाँ साहब वाली डब वाली मादी है। शो करवाता हूँ भाइयों को, मजा आएगा माशाल्लाह। बड़ी टॉप क्लास किस्म की मादी है माशाल्लाह। आई करो तो देखे जरा मादी का, ये है जी मियाँ साहब वाले डब वाले। देखे जरा रिंग इसके माशाल्लाह, आंख के ब्राइटनेस देखे, रोशन देखे आंख कितनी है। पर का शो कराता हूँ भाइयों को माशाल्लाह। ये मादी है, इसका पर तिली भी देखे माशाल्लाह। देखे जरा,
टेल है सॉरी, ये पंजा दोस्तों। ट्रेल है जत से भरी हुई, 4 फिंगर हड्डी जोड़ फिक्स बन छत पे लगे। ये दूसरी डाब वाली मादी दोस्तों मियां साहब वाली। शो करवाता हूँ, छाप देखे कंधों पे। आई क्लोजअप दिखाता हूँ माशाल्लाह। आई क्लोजअप देखे मादी का दोस्तों। ब्रैटर्स देखें, सफेदी देखें, रिंग देखें माशाल्लाह। चीजें आपका भाई क्वालिटी वाली लेके आता आपके लिए। पर का शो करवाता हूँ माशाल्लाह। ये कटी हुई है मादी, तीली पर देखे माशाल्लाह। ये इसकी दुम है, देखें जरा, बुरा मान रही है हाथ में। ये इसका पंजा दोस्तों। प्रेल है जत से भरे हुए पीस में जितने भी लगाता हूँ। 4 फिंगर हड्डी जोड़ फिक्स बंद है। अगली मादी दिखाता हूँ दोस्तों। प्योर है मादी हीनो, उस्ताद मियां नजीर वाली। देखें कलर प्लेट भी एक नंबर है। रत्ती बार भी दोस्तों इसमें क्रॉस नहीं है, जेन्युइन हीनो मादी है जी। ये भी लॉट के अंदर माशाल्लाह। एक बार तो देखे जरा मादी का, जली पलक पक्की नौक, रिंग देखें, सफेदी देखें माशाल्लाह, डोरा देखें। जेन्युइन मियां साहब वाली हीनो मादी है दोस्तों। तमाम दोस्त भाई शौक कर लें जी माशाल्लाह। लाजवाब दोस्तों भाई, जली पलक। पर का शौक करवाता हूँ। ये तीली पर भी देखें दोस्तों, यंग है अभी। ये इसकी टेल है, 4 फिंगर हड्डी जोड़ एक इसका डैमेज है दोस्तों। ये मिस्सी डा वाली मादी है। शौक करवाता हूँ, मजा आएगा माशाल्लाह। माशाल्लाह जी आई तो देखे मादी का, मिस्सी डा वाली। शौक करे माशाल्लाह जी। रिंग जरात आपके सामने है। पर का शौक करवाता हूँ भाई माशाल्लाह। ये मादी का तीली पर भी देखे जरा, ये भी कटी हुई है दोस्तों। तीली पर माशाल्लाह बड़ा शानदार इस मादी का भी। ये इसकी टेल है, बिल्कुल बंद टेल की है। 4 फिंगर हड्डी जोड़ शोड़ बंद है। ये पंजा जी। स्टैंडिंग दिखाता हूँ सबकी, मजा आएगा माशाल्लाह। दोस्तों भाइयों ये 500 पीसों की स्टैंडिंग देख रहे जी माशाल्लाह आप। मेरा ख्याल 500 ही मादी है। ये 4 तो कन्फर्म है, ये टैडी का मुझे कन्फर्म नहीं है। ठीक है, शो कर लें सभी दोस्त भाई माशाल्लाह। ये 200 भाइयों को प्यार मोहब्बत वाली प्राइस में मिलेंगी। सारे एक साथ ही मिली हैं, इसमें एक दो दाने वाला मेरा भाई राब्ते ना करे। ठीक है जी, सारे मिलते जुलते रेट है इनके। ये माशाल्लाह आपको 4000 रुपये पर पीस मिल जाएंगे। 5 दाने हैं, आप काउंटिंग कर लें। अगर कोई एक दो दाना मांगता मेरे भाई, ये हीनो मादी जो सी है कल ही 15,000 रुपये की है। अकेली मादी 15,000 रुपये की है हीनो, अगर कोई मांगता है तो। ठीक है, ये चेक कर लें मेरे भाई। 4000 रुपये पर पीस लाट मिल जाएगी। 5 पीसों की लाट है। जिस दोस्त भाई की समझ में आए वही भाई रब्ता करे। नंबर नोट कर लें, 0302 115 3648। शकील अहमद मेरा नाम है। कार्गो अल पाकिस्तान, लोकेशन शादरा लाहौर। ओके जी, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद। खुदा हाफिज दोस्तों।